सॉरी मैम, इफ यू डोंट माइंड, एक्चुअली हम लोग प्रैंक शूट कर रहे थे। तेरा मोबाइल फेंक दूं, चलेगा तेरे को? चलेगा क्या? तो क्या वो लोग का है ना और मैटर हो गया था। मेरे को तो लग रहा है वो लोग मार खा रहे हैं, क्योंकि अभी तक वो लोग बाहर भी नहीं आए। हाँ, हम लोग ने ना ब्लॉग सेव कर लिया है, आएगा चैनल पे ज़रूर। इतना तो रिस्क बनता ही है गाइस आपके लिए, तो लाइक एंड सब्सक्राइब एंड शेयर। Fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic. Achoo. बड़ी ठंडा है भाई, सब अपन अपन ख्याल रखना। तेल ढेर सारा, फिर पलट के भरी पिचकारी मारी सारा रंग। He tried it. मरना है क्या भोसड़ी के? आयो रे माँ। हैंडल करो, हैंडल करो। सर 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 सॉरी मैम, इफ यू डोंट माइंड, एक्चुअली हम लोग प्रैंक शूट कर रहे थे। सॉरी, तेरा मोबाइल फेंक दूं, चलेगा तेरे को? चलेगा क्या? तो अरे थोड़ा तो मजाक कर, मजाक लोगों के साथ करो ना भाई, घर पे मम्मी पापा के साथ करो मजाक, हमारे साथ करो। करते उनके भी साथ करो, करते उनके भी साथ करो, उन्हीं के साथ करो, उनका ही छोड़ करो, उन्हीं के साथ कर, उनका ही छोड़। दिखना नहीं चाहिए भाई, पुलिस कंप्लेंट करो, समझा? अपन विदाउट परमिशन कर रहे हैं तो गलती आपने की है ना? हाँ तो गाइस, परमिशन गाइस, तो हम लोग ने ना दोनों के लफड़े पे मेरे को क्यों फंसा के रखा है? उठा ले रे बाबा, उठा ले। मेरे को नहीं रे, इन दोनों को उठा। हम लोग ने ना परमिशन नहीं लिया था और कुछ भी नहीं, हम लोग डायरेक्ट जाके बनाए, तो ये गलती हमारे भी ऊपर लागू होती है गाइस। तो पॉइंट तो हमारे ऊपर है, हम लोग कुछ कर भी नहीं। अगर हम लोग परमिशन लेके बनाते तो गार्ड्स लोग रोकते नहीं, ओके। और मैं बाहर आ गया था क्योंकि वीडियो सेफ रहे, तो वीडियो सेफ है, डिलीट नहीं किया, कुछ भी नहीं। और मचाएंगे गाइस, तो उधर ये लोग को ही रोक देते। हम लोग पीछे के गेट से भाग के आ गए थे, पास में ये लोग रुके थे। अभी मैटर सॉल्व करके ये लोग आ रहे हैं, तो देखते हैं क्या सीन है। अभी अलग मॉल पे जाते हैं गाइस। हो सकता है कोई भी वो आया बंदा अपनी बंदी के साथ घूम रहा है,
अपन पीछे से उंगली करें तो कोई नहीं, कोई कोई है ना, हाँ ऐसा होता है क्योंकि कोई कोई है ना एडिटेड बंदा रहता है ना, तो ऐसे हर कोई शांत बंदे वाले तो मन मिलता ही नहीं, कोई ना कोई एडिटेड बंदा तो रहता ही है ना। कुछ नहीं, अभी दूसरे मॉल में जाएंगे, किधर नहीं तो किधर देखते बाहर स्टेशन पे, किधर तो रिएक्शन करते और दूसरा पार्ट क्या थे। लेट्स गो, मिलते, लव यू ऑल।